رب العالمين والصلاة والسلام عليك يا صفوة الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم وقد صدقت أنت يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا مكي يا مدني يا عربي يا قرشي يا هاشمي ويا سيدنا يا سيدنا يا سيدنا يا حبيبنا يا طبيبنا يا حبيب المصطفى المجتبى صلى الله عليه وآله وسلم لائق صد احترام علماء کرام مشائخ عظام حضرت علامہ قبلہ وقار پاشا صاحب مد ذلہ العالی ماشاءاللہ دیگر سلاسل کے عظیم بزرگ طلاب العلم علماء کامل الفقہ ماشاءاللہ اور جناب شوکت صوفی صاحب اور دیگر عظیم انڈیا کی معروف ترین شخصیت معروف ترین ایڈوکیٹ جناب نثار بیگ صاحب اور حضرت علامہ ڈاکٹر اخلاق شرفی صاحب حضرت ڈاکٹر نعیم صاحب مد ذلہ العالی اور وائس پریزیڈنٹ آل انڈیا رحمت عالم کمیٹی اور پریزیڈنٹ آل انڈیا رحمت عالم کمیٹی جناب شاہد اقبال صاحب اور تمام احباب میرے بھائیوں دوستوں بزرگوں اور کثیر تعداد میں موجود میری بہنیں اور بتایا گیا ہے کہ باہر سینکڑوں کی تعداد میں لوگ ایسے باہر سڑکوں پر بھی موجود ہیں جو ہال کے اندر نہیں آ سکتے دیگر بزرگ بھی تشریف لا رہے ہیں ہم تمام کو آج کی اس بزم میں خوش آمدید کہتے ہیں اہلا و سہلا مرحبا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جیسا کہ گزشتہ کانفرنس میں اعلان کیا گیا تھا اور کافی عرصے سے فلائرز پوسٹرز بینرز بل بورڈز کے ذریعے آپ کو بتایا گیا تھا کہ ایک کانفرنس عقائد اہل سنت والجماع کے حوالے سے ہوگی اور دوسرا پروگرام تربیتی نشست اور صوفیہ کی تعلیمات کے موضوع پر ہوگی کل ہماری کانفرنس میں الحمدللہ بہت تفصیل سے عقائد پر کلام ہوا اور یہیں آل انڈیا رحمت عالم کمیٹی کا سلوگن ہے اصلاح عقائد اور اصلاح معاشرہ تو ایک مکمل کانفرنس عقائد کے حوالے سے منعقد ہوئی اور آج انشاء اللہ تعالی چند اصلاحی باتیں آپ کے گوش گزار کرنے کی سعادت حاصل کروں گا آپ کافی دیر سے انتظار کر رہے ہیں کافی دیر سے ٹیلی فون کالز آ رہی ہیں کچھ لوگ اعتراض بھی کر رہے ہیں کچھ آل انڈیا رحمت عالم کمیٹی کے حوالے سے بھی کہہ رہے ہیں کہ بہت دیر ہو گئی تو اس میں ان کی کوئی خطا نہیں ہے جو احباب ہمارے ساتھ سفر کر رہے ہیں وہ جانتے ہیں کہ آپ لوگ تو رات کانفرنس میں آئے حاضری کے بعد واپس چلے گئے کچھ آرام بھی آپ نے کیا ہوگا ریسٹ بھی کی ہوگی نیند بھی کی ہوگی لیکن ہمارا مسلسل سفر جاری ہے مسلسل سفر جاری ہے رات کا نہیں جب سے میں انڈیا آیا ہوں دلی پہلا پروگرام پھر جے پور پھر جے پور سے اجمیر شریف وہاں بھی مسلسل مصروفیت اجمیر شریف سے پھر بنگلور وہاں بھی مصروفیت رہی اور اسی طرح کی مصروفیت جو یہاں سلسلہ جاری ہے پھر بنگلور سے یہاں آئے تو ہم نے سوچا تھا کہ یہاں تھوڑا سا آرام مل جائے گا لیکن ماشاءاللہ یہاں پر شاہد صاحب نے اس قدر اہتمام کیا ہوا ہے کہ میں جس ہوٹل میں ریسٹ کر رہا ہوں وہاں جب میں آیا تھا تو میں نے کہا تھا تھوڑی دیر کے لیے وہاں بیلکنی میں بیٹھوں گا اور ذرا حیدرآباد کو دیکھوں گا اور جو کچھ ہم نے حیدرآباد کے حوالے سے
तारीख की किताबों में एक मुद्दत से हम पढ़ रहे हैं, उससे भी महजूज़ होंगे, लेकिन अभी भी उसी बालकनी के करीब से गुजर कर मैं हबीब जामी साहब को बता रहा था कि मेरा ने ख्याल कि कुछ वक्त आराम का यहाँ भी मिलेगा। तो अभी इसी तरह मुसलसल सफ़र जारी है, यहाँ से वापसी होगी, यहाँ के प्रोग्राम के फौरन बाद एक और प्रोग्राम भी है, उसके फौरन बाद फिर हमारी फ़्लाइट है दिल्ली की, और फिर दिल्ली के बाद फिर आगे अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में प्रोग्राम है, फिर इसी तरह बरेली शरीफ, फिर किचोचा शरीफ, फिर आगे ये सारा सफ़र इसी तरह जारी रहेगा, फिर आगरा में, फिर उसके बाद फिर इंटरनेशनल गरीब नवाज़ कॉन्फ्रेंस, ये बहुत बड़ा प्रोग्राम हो रहा है, फिर वापस ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया महबूब इलाही रहमतुल्लाह ताला अलैह की बारगाह में कॉन्फ्रेंस, और ये फिर उसके बाद मुंबई में फिर प्रोग्राम है, फिर वापस बेंगलोर में, और ये सारा सिलसिला पूरा महीना इसी तरह जारी है। तो हम भी इंसान हैं, आप जानते हैं इंसान थक जाता है, थकावट भी महसूस करता है, तो मुसलसल ये सफ़र जारी है, इसमें इन लोगों की कोई ख़ता नहीं, ये माशाल्लाह मेहनत कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, जब तक मैं कमरे से बाहर नहीं निकलता ये बार बार टेलीफोन कॉल्स भी जारी हैं, दरवाजे पर दस्तक भी दे रहे हैं कि जल्दी निकलें, लोग मुंतज़िर हैं। और इसके अलावा मैं पूरे इंडिया से, इंडिया की मुख्तलिफ हिंदुस्तान की स्टेट से तशरीफ़ लाने वाले तहरीक कंजुल हुदा के कारकुनान के हवाले से भी मुझे कुछ ख़बरें मिल रही हैं कि वो कह रहे हैं कि रहमत आलम कमेटी वाले मिलने नहीं दे रहे, ये रुकावट और हर्डल्स खड़ी कर रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये हमारी तरफ से है, हमने कहा हुआ है कि वो जो लिस्टें भेजी जा रही हैं, नाम भेजे जा रहे हैं कि इतनी बहनें हैं, इतनी तादाद में भाई हैं जो सिलसिले में बैत होने की कोशिश कर रहे हैं, और उनसे भी मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जा रही, और ये जो यहाँ के महतमीन हैं ये उनकी खता है, उनकी गलती है, वो रुकावट खड़ी कर रहे हैं, इसमें इनकी जानिब से कुछ भी नहीं है। मैं ये तनकीह करना चाहता हूँ, वजाहत करना चाहता हूँ, यही मसला बेंगलोर में भी हुआ था, यही इशू बेंगलोर में भी हुआ था, वहाँ भी मैंने वाजह कर दिया था कि अगर सबसे मुलाकात, आप देख रहे हैं कल इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस के बाद 2 घंटे मुसलसल मैं वहाँ बैठा रहा, हज़ारों का मजमा था, जो मजमा आप सामने देख रहे थे, शदीद बारिश के बावजूद हज़ारों की तादाद में पूरा पिंडाल भरा हुआ था, और बाद में जो तफसील हमने देखी बताया गया कि जितनी तादाद उस मैदान में थी उससे ज़्यादा लोग गलियों और बाज़ारों में थे जो LED स्क्रीन्स पर प्रोग्राम्स देख रहे थे, और आप लोग मुसाफा करके चले गए, लेकिन मैं 2 घंटे वहाँ पर बैठा रहा, हर बंदे से, जितने भी अफराद वहाँ मौजूद थे उनसे मुलाकात की कोशिश की, और मेरी हतल इस्तेदार कोशिश थी। बेंगलोर में कहा गया था कि मुलाकात नहीं की, तो मैंने कहा जो बाहर की स्टेट से भी आए हैं ताकि उनका कोई गिला ना रहे, कोई शिकवा ना रहे, तो हर साहिब से, हर भाई से हमने अल्हम्दुलिल्लाह मुलाकात की है, हमारी पूरी कोशिश है, लेकिन कुछ चीज़ें हमारे कंट्रोल में नहीं हैं, तो मैं माजरत का खास्तगार हूँ, माजरत चाहता हूँ, अगर किसी की दिल शिकनी हुई हो, इस वक्त भी हम अगर ताखिर से आए हैं तो मुसलसल प्रोग्राम्स की वजह से ताखिर हुई है, और इंशाअल्लाह ताला अभी इस मुख्तसर रफाकत के बाद, मुख्तसर प्रोग्राम के बाद आगे फिर हमें रवाना होना है, तो फिर सबसे मुलाकात यहाँ मुमकिन नहीं होगी। कुरान करीम की जिस आया मुबारक को तिलावत करने का शर्फ हासिल किया है, इसमें खल्लाक कायनात इरशाद फरमाता है, इन सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, Indeed, the prayer prevents you from fahsha and munkar. Anything that displeases Allahu Jalla wa Ala, har wo cheez jo Allah Azza wa Jal, Allah aur uske Rasool Sallallahu Alaihi wa Alihi Wasallam ki narazgi ka sabab banti hai, har wo cheez jo gunah hai, munkar hai, fahsha hai, bure amal hain, namaz un tamam buraiyon se bachati hai, namaz un tamam buraiyon se bachati hai। अब सवाल ये पैदा होता है कि हमारे अहबाब कहते हैं हम एक मुद्दत से नमाज पढ़ रहे हैं, बेशुमार ऐसे लोग हैं जो एक अरसे से नमाजें अदा कर रहे हैं, वो कहते हैं हमारी नमाज हमें क्यों नहीं बचाती, हम भी तो नमाज पढ़ रहे हैं। हम बेशुमार ऐसे लोगों को जानते हैं, ऐसे बुजुर्गों को जानते हैं जो नमाज अदा करते हैं लेकिन फिर भी गुनाह कर रहे हैं, नमाज अदा करते हैं लेकिन वो आंखों से गुनाहों का इर्तिकाब कर रहे हैं, जुबान से गुनाह कर रहे हैं, कानों से गुनाह कर रहे हैं, हाथों से गुनाह कर रहे हैं, आखिर क्या वजह है? हम एक अरसे से नमाज अदा कर रहे हैं लेकिन हमारी नमाज हमें गुनाहों से क्यों नहीं बचाती। याद रखिए, एक है नमाज अदा करना और एक है नमाज कायम करना।
नमाज अदा करना और नमाज कायम करना, इन दोनों में बहुत बड़ा फ़र्क है। अल्लाह जल्ला वाला ने कुरान करीम में जब भी मोमिनीन का जिक्र फरमाया नमाज के हवाले से, तो फरमाया वो नमाज कायम करते हैं, यकीमुन सलाता मुकीम सलाता। और जब भी मुनाफिकीन का जिक्र फरमाया तो युसल्लूना, वो नमाज अदा करते हैं। तो पता चला नमाज अदा करना और है, नमाज कायम करना और है। नमाज अदा करने और नमाज कायम करने में बहुत बड़ा फ़र्क है। अब नमाज कायम करना क्या है? याद रखिए, वो नमाज जो आपको हमेशा हमेशा के लिए गुनाहों से पाक कर देती है, आपके दिल की दुनिया आबाद कर देती है, आप ऐसी नमाज अदा करेंगे तो आपके दिल में गुनाहों से नफरत पैदा हो जाएगी। फिर किसी को यह बताने की जरूरत नहीं होगी कि अगर आपने नमाज कजा कर दी तो 2,88,00,000 बरस जहन्नुम की आग में जलना होगा। क्यों? क्योंकि अगर आप ऐसी नमाज अदा करने की आदत बना लेंगे तो आपको नमाज से प्यार हो जाएगा। आज जो प्रैक्टिकल मेथड आपको मैं अभी बताऊंगा आज की इस महफिल में, वो ऐसा मेथड है नमाज में कंसंट्रेशन हासिल करने का, नमाज में खुशू व खुदू हासिल करने का। ऐसा प्रैक्टिकल मेथड है, अगर आप इस पर अमल कर लेंगे तो आप अलार्म क्लॉक से भी मुस्तगनी हो जाएंगे। फजर के वक्त ये गिला नहीं होगा कि मेरे पास अलार्म क्लॉक नहीं है, या अलार्म क्लॉक का अलार्म बज रहा था लेकिन मुझे अलार्म क्लॉक ने नींद से बेदार नहीं किया। नहीं, अलार्म क्लॉक की जरूरत ही नहीं होगी। एक लाशऊरी कुव्वत खुद आकर आपको नमाज के लिए जगा देगी, आपको नमाज की भूख लगेगी, नमाज की प्यास लगेगी। जिस तरह बगैर खाना खाए हमें नींद नहीं आती, अगर हमने खाना नहीं खाया हो, अगर प्यास लगी हो तो हमें पानी की तलब होती है, हम सोते नहीं उस वक्त तक जब तक पानी ना पी लें। इसी तरह अगर आप इन चंद निकात पर अमल कर लेंगे तो आपको हर रोज नमाज की भूख लगेगी, दर्द महसूस होगा, नमाज के बगैर गुजारा नहीं होगा। 2 वक्त रोटी ना खाएं तो गुजारा नहीं है, तकलीफ महसूस होती है। अगर आप इन चंद नुस्खों पर अमल कर लेंगे जो अभी आपकी बारगाह में पेश करूंगा इंशाअल्लाह, तो हर रोज आपको नमाज की 5 वक्त भूख लगेगी, प्यास महसूस होगी, नमाज के बगैर नींद नहीं आएगी, काम में दिल नहीं लगेगा। वो कौन से प्रैक्टिकल मेथड्स हैं वो भी आपकी बारगाह में इंशाअल्लाह ताला अर्ज करूंगा। और इस पर आज पूरी दुनिया में तहरीक कंजुल हुदा के मनहज पर अमल करने वाले हजारों नौजवान, हजारों बुजुर्ग पूरी दुनिया में इस पर अमल कर रहे हैं और इसके समरात देख रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह उन्हें नमाज से प्यार हो चुका है, नमाज से मोहब्बत हो चुकी है, और ऐसा प्यार कि नमाज कजा नहीं होती। नमाज कायम करना क्या है? याद रखिए, हर इबादत की एक फिजिकल फॉर्म है और एक स्पिरिचुअल फॉर्म है। एवरी एक्ट ऑफ वर्शिप डिवाइड इनटू 2 टाइप्स, द फिजिकल फॉर्म एंड द स्पिरिचुअल फॉर्म, द बॉडी ऑफ द प्रेयर एंड द रूह ऑफ द प्रेयर। हर इबादत का एक जिस्म है और एक रूह है। इसी तरह नमाज का भी एक जिस्म है और नमाज की भी एक रूह है। नमाज का जिस्म क्या है? नमाज का जिस्म यह है कि आप सबसे पहले तजवीद के अहकाम किसी माहिर कारी से सीखें और तजवीद के अहकाम के मुताबिक नमाज अदा करें, तो नमाज के जिस्म की यह पहली जुज है, तजवीद का सीखना। दूसरा, रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक फिकही मसाइल सीखकर नमाज अदा करना। किसी आलिम दीन से फिकही मसाइल सीखकर सुन्नत के मुताबिक नमाज अदा करना, यह नमाज का जिस्म है। तो नमाज का जिस्म क्या है, नमाज की बॉडी क्या है? तजवीद के अहकाम के मुताबिक नमाज में जो किरात है, जो रिसाइटेशन है, वो तजवीद के अहकाम के मुताबिक हो, यह नमाज का जिस्म है। यह एक हिस्सा है। दूसरा हिस्सा क्या है? फिकही मसाइल का सीखना। और यह आसान है, यह मुश्किल नहीं है, यह बहुत आसान है। अब नमाज की रूह क्या है? नमाज की रूह यह है कि इब्तिदाए नमाज से लेकर नमाज के आगाज से लेकर नमाज के आखिर तक अपने दिल को दुनिया के ख्यालात से पाक रखना, यह नमाज की रूह है। जब आप नमाज अदा कर रहे हों तो आप दुनिया के मुतालिक न सोचें,
अपने दिल को दुनिया के ख्यालात से पाक रखना, ये नमाज की रूह है। तो नमाज का एक जिस्म है और एक नमाज की रूह है। इन दोनों की कॉम्बिनेशन के साथ, इन दोनों के मजमूए के साथ जब आप नमाज अदा करेंगे तो ये नमाज आपकी बॉडी गार्ड बन जाएगी, आपकी मुहाफिज बन जाएगी, शैतानी हमलों से भी हिफाजत करेगी। आप तौबा करेंगे तो तौबा पर इस्तिकामत हासिल हो जाएगी, न सिर्फ शैतानी हमले, आपके दुश्मनों के हमलों का भी मुकाबला नमाज करेगी। आप ऐसी नमाज अदा करेंगे तो आपको किसी तावीज की भी जरूरत नहीं होगी, ये नमाज खुद आपका तावीज बन जाएगी। ये नमाज खुद एक ऐसा विर्द और एक ऐसा वजीफा बन जाएगी कि आपकी फिजिकल एनिमी से भी ये नमाज मुकाबला करेगी। शर्त ये है कि नमाज को उसके जिस्म और उसकी रूह के मजमूए के साथ अदा करना। जिस्म क्या है? शरीयत मुतहरा के अहकाम के मुताबिक नमाज अदा करना, तजवीद और फिक्र। रूह क्या है? मुकम्मल यकसुई के साथ नमाज अदा करना, मुकम्मल खुशू व खुदू के साथ नमाज अदा करना। जब आप ऐसी नमाज अदा करेंगे तो यह नमाज आपकी मुहाफिज बन जाएगी। अब कुछ लोग कहते हैं, लोगों के जहन में यह ख्याल पैदा होता है, भाई फुलां साहब एक मुद्दत से नमाज अदा कर रहे हैं, उनकी नमाज उन्हें गुनाहों से क्यों नहीं बचाती? कुछ लोग कहते हैं कि हमारे बुजुर्ग हमारे नाना हमारे दादा नमाज पढ़ते हैं तो उनकी आंखों से अश्कों की बरसात जारी होती है, इतनी यकसुई, इतनी तवज्जो, ऐसा खुशू व खुदू नमाज में हासिल होता है, रो रहे होते हैं, रिक्कत तारी होती है, लेकिन नमाज के बाद वो गीबत कर रहे हैं, नमाज के बाद झूठ बोल रहे हैं, नमाज पढ़ रहे हैं लेकिन फिर भी गुनाहों का इर्तिकाब है, फिर भी गुनाहों में मुलव्विस हैं, उनकी नमाज उन्हें गुनाहों से क्यों नहीं बचाती? आप कहते हैं कि नमाज एक बॉडी गार्ड बन जाती है, आपको गार्ड करती है, आपको प्रोटेक्ट करती है। वो तो पूरी तवज्जो से नमाज अदा करते हैं, उनकी नमाज उनको गुनाहों से क्यों नहीं बचाती? अच्छा, वो ये भी गिला करते हैं, फुलां शख्स ने मुझ पर जादू कर दिया, फुलां ने तावीज कर दिए। कभी अपने कारोबार के हवाले से परेशान हैं, माशी जबूहाले का शिकार हैं, तंगदस्ती है, परेशानी है। अगर नमाज परेशानियों को दूर कर देती है तो फुलां शख्स जो पूरी यकसुई के साथ, पूरे इन्हिमा के कल्ब के साथ नमाज अदा करता है, उनकी नमाज परेशानियों से क्यों नहीं बचाती? एक तो यह कहा जाता है। तो याद रखिए, हम कहते हैं नमाज बॉडी गार्ड बन जाती है, दुश्मनों के हमलों का मुकाबला करती है, लेकिन इसके लिए दो चीजें जरूरी हैं। पहला यह है कि नमाज की फिजिकल फॉर्म भी हो, स्पिरिचुअल फॉर्म भी हो, नमाज की बॉडी भी हो और नमाज की रूह भी हो। अच्छा, एक और शिकवा किया जाता है, फुलां शख्स तो आलिम दीन है, फुलां तो कारी कुरान है, बेहतरीन माहिर है किराअत का, इमाम मस्जिद हैं, बेशुमार लोग उनके पास आकर तजवीद का इलम पढ़ते हैं, फिक्र के माहिर हैं, जब वो नमाज अदा करते हैं तो बहुत बेहतरीन नमाज अदा करते हैं, लेकिन नमाज के बाद वही इमाम साहब गुनाहों में भी मुलव्विस हैं, गीबत भी कर रहे हैं, चुगली भी कर रहे हैं, झूठ भी बोल रहे हैं, तो उनकी नमाज तो बेहतरीन है। आप कहते हैं कि नमाज बॉडी गार्ड बन जाती है, नमाज शैतानी हमलों से भी बचाती है, दुश्मन के हमलों से भी बचाती है, लेकिन वो बेहतरीन माहिरे किरात भी हैं, लेकिन उनकी नमाज उन्हें गुनाहों से क्यों नहीं बचाती? वो इसलिए क्योंकि ऐन मुमकिन है उनकी नमाज का जिस्म तो मजबूत हो, फिजिकल फॉर्म तो मौजूद हो, लेकिन नमाज की रूह से महरूम हो। दोनों की कॉम्बिनेशन जरूरी है। और वो बुजुर्ग जो नमाज में रो रहे होते हैं, ऐन मुमकिन है नमाज की रूह तो है लेकिन नमाज का जिस्म नहीं है। अब नमाज का जिस्म क्या है, इसकी एक मिसाल समाज फरमा लें। अक्सर लोग कहते हैं, हम उनसे कहें क्या आपका क्या हाल है, वो कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूं। अब अल्हम्दुलिल्लाह का माना क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह में जमीन और आसमान का फर्क है। अब हा का मखरज वस्तुल हल्क है,
ये दरमियान से मिडल ऑफ द थ्रोट अल्हम्दुलिल्लाह। अब अगर किसी ने कहा अल्हम्दुलिल्लाह तो अल्हम्दु हा का एक लुगवी माना मौत भी है, लिंग्विस्टिकली अल्हम्दु का एक माना मौत भी है, डेथ। तो आप ये कहना चाह रहे हैं तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं लेकिन नमाज पढ़ते हुए कह रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, इसका मतलब है मौत अल्लाह के लिए। अगर आपने यह कह दिया तो नमाज का जिस्म तो खत्म हो गया ना, यानी एक माना अलहमदु का मौत भी है। तो अगर आपने यह कह दिया अलहमदुल्ला, यह नहीं कहा अलहमदुल्ला, तो नमाज का जिस्म खत्म हो गया। तो वो बुजुर्ग जो पूरी यकसुई के साथ नमाज अदा कर रहे हैं, पूरे खुशी व खुदू से नमाज अदा कर रहे हैं, बज़ाहिर उन पर रिक्कत भी तारी है, उनका दिल दुनिया के ख्याल से पाक है, नमाज की रूह तो है, लेकिन ऐन मुमकिन है कि वो नमाज के जिस्म से महरूम है। और दूसरी जानिब एक कारी कुरान है, आलिम दीन है, उसके पास नमाज का जिस्म है लेकिन नमाज की रूह से महरूम है। वो दुनिया के ख्यालात में दुनिया के मुतालिक सोच रहा है। तो बॉडी गार्ड क्या होता है? देखिए, अगर आपका कोई मुहाफिज है, अगर किसी को आपका मुहाफिज बनाया जाए और वो फिजिकली बहुत हेल्थी हो, बॉडी बिल्डर हो, आप पर आपका दुश्मन हमला करे तो वो बॉडी बिल्डर, वो जो फिजिकली बहुत हेल्थी है, बहुत ताकतवर है, वो वहां पर मौजूद है, आपके साथ है, लेकिन उसमें रूह ही मौजूद नहीं है। आपको दुश्मन आप पर हमला करे और वो आपको ना बचाए तो आप ये गिला करने में हक बजानी भूंगे कि ये फिजिकली इतना स्ट्रांग है, इसने मुझे क्यों नहीं बचाया, भाई तेरी इस फिजिकल स्ट्रेंथ का क्या फायदा, तेरी इस फिजिकल ताकत का क्या फायदा। तूने मुझे बचाया क्यों नहीं, तू मेरा बॉडीगार्ड है। तो हर शख्स कहेगा हर चंद के वो ताकतवर है, बजाहिर फिजिकली बहुत स्ट्रांग है, लेकिन उसके जिस्म में रूह ही नहीं है तो वो तुझे कैसे बचाएगा, वो तो एक कवी लाश है बजाहिर, ए हेल्थी डेड बॉडी, तो वो आपकी बॉडी को कैसे गार्ड करेगा, वो आपको कैसे बचाएगा। एन इसी तरह एक दूसरा शख्स है जिसके जिस्म में रूह तो मौजूद है लेकिन जिस्मानी तौर पर इतना कमजोर है कि अपने पांव पर खड़ा नहीं हो सकता। आपका दुश्मन आप पर हमला करता है, वो आपको नहीं बचाता, आप उसे कहते हैं तेरे अंदर रूह है, तूने मुझे क्यों नहीं बचाया। तो एक समझदार शख्स कहेगा रूह तो है लेकिन फिजिकली उसकी स्टेज तो देखो, इतना कमजोर है अपने पांव पर खड़ा नहीं हो सकता, तुम्हें कैसे बचाएगा, उसकी बॉडी नहीं है। तो नमाज की बॉडी भी चाहिए और नमाज की रूह भी चाहिए, इन दोनों की कॉम्बिनेशन के साथ जब आप नमाज अदा करेंगे तो ये वो नमाज है जो आपको गुनाहों से भी बचाएगी, शैतान के हमलों से भी बचाएगी और फिजिकल एनिमीज से भी बचाएगी। इसका तरीकाकार क्या है? सबसे पहले नमाज की बॉडी को मजबूत बनाइए, तजवीद के अहकाम सीखिए, फिक्र का इलम सीखिए, बेसिक बुनियादी मसाइल आप सीखें, वो आसान है। दो तीन हफ्तों में शॉर्ट कोर्सेज के जरिए आप फिकी मसाइल, बुनियादी नेसेसरी मसाइल आप सीख सकते हैं और बेसिक मखारिज तजवीद के आप सीख सकते हैं, लेकिन जो मुश्किल काम है वो नमाज की रूह है। आज इंशाअल्लाह इस गैदरिंग में हम नमाज की रूह पर कलाम करेंगे कि नमाज में कंसंट्रेशन हासिल करने के प्रैक्टिकल मेथड्स क्या हैं। याद रखिए 20 पॉइंट्स हैं, पांच नमाज के बाहर मुतलकन, पांच वजू के दौरान, पांच अजान के दौरान और पांच पॉइंट्स नमाज के अंदर दौरान नमाज। अब इस मुख्तसर नशिस्त में मैं सिर्फ नमाज के अंदर एक पॉइंट है उस पर कलाम करूंगा और चंद मुतलकन जनरल पॉइंट्स हैं उन पर भी कलाम करूंगा। नमाज के बाहर ये क्या है? नमाज की रूह हासिल करने का तरीका, नमाज की रूह तक रसाई हासिल करने का तरीका, पूरी नमाज में खुशू व खुदू हासिल करने का तरीका। लोग कहते हैं मैं नमाज पढ़ता हूं तो बड़े वसवसे आते हैं, नमाज पढ़ता हूं तो इन्हिमा के कल्ब के साथ नमाज अदा नहीं कर पाता, तवज्जो नहीं हासिल होती, कंसंट्रेट नहीं कर पाता। इसका तरीका क्या है? तो इसका एक तरीका यह है, पांच पॉइंट जिस तरह मैंने कहा वो कंप्लीट 20 पॉइंट्स पर कलाम करना ये इस मुख्तसर नशिस्त में पॉसिबल नहीं है,
पांच पॉइंट्स एक्सटर्नली हैं, जनरल पॉइंट्स, पांच वजू के दौरान, पांच अजान के दौरान और पांच दौरान नमाज। जनरली एक पॉइंट, जब आप नमाज नहीं अदा कर रहे खारिज नमाज, एक पॉइंट ये याद रखें कि जिसे वुजू के दौरान मुकम्मल कंसंट्रेशन हासिल हो जाए उसे ऑटोमेटिकली नमाज के दौरान कंसंट्रेशन हासिल हो जाती है। हमारे यहां ये तसव्वुर है कि वुजू को हम फकत नमाज के लिए एक मिफ्ताह, एक की और चाबी समझते हैं, फौरन वुजू अदा करते हैं, कि असल मुंतहा नजर, हकीकी मकसूद, हकीकी मोटिव नमाज है, इसमें कोई शक नहीं, हकीकी इबादत, हकीकी मकसद नमाज है। लेकिन हजरत शेख शहाबुद्दीन सरवदी रहमतुल्लाह ताला अलैह इरशाद फरमाते हैं कि जो वजू में कंसंट्रेट करने की कोशिश करे उसे नमाज में ऑटोमेटिकली कंसंट्रेशन मिल जाती है। अब वजू में कंसंट्रेशन हासिल करने का प्रैक्टिकल मेथड क्या है? जब आप अपने हाथों को धो रहे हो, व्हेन यू वॉश योर हैंड्स, इमेजिन दैट योर हैंड्स आर बीइंग वॉश्ड, योर हैंड्स आर बीइंग प्यूरिफाइड फ्रॉम ऑल द सिंस दैट यू हैव कमिटेड विद योर हैंड्स। व्हेन यू रिंस योर माउथ, इमेजिन that your tongue is being purified, all the sins that you've committed with your tongue are being purified, Allah Jalla wa Ala is forgiving all the sins. And also when you rinse your mouth, you make your niyyah, you make an intention, oh Allah, from this day forth I will not sin with my tongue, meaning I will not tell lies, I will not backbite, I will not humiliate people, I will not look down upon people, I will not speak against people, I will not use abusive language. So when you rinse your mouth during wudu, make tawbah, तौबा करनी है, रिपेंटेंस करनी है कि अल्लाह मैं अपनी जुबान को गुनाहों से पाक रखूंगा। तौबा भी करनी है और यह इमेजिन करना है कि जब मैं कुल्ली कर रहा हूं तो मेरी जुबान के गुनाह अल्लाह मुआफ फरमा रहा है और वजू के इस पानी के साथ मेरी जुबान के गुनाह मेरी जुबान से निकल रहे हैं। इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह तआला अलैह की वो करामत, इस पर मैंने बहुत तफसीली मेटाफिजिक्स ऑफ सलाह पर तफसीली लेक्चर्स में डिलीवर कर चुका हूं, लेकिन अब वक्त नहीं है तफसीली करामात पर कलाम करने का। आज सिर्फ और सिर्फ मैंने जिस तरह पहले कहा है, जिस तरह मुझे बताया गया है कि तरबियती पैगाम होगा, आखिर में चंद बातें इश्क मोहब्बत की भी करूंगा इंशाल्लाह। सो जब आप, व्हेन यू वॉश योर फेस, देन यू इमेजिन दैट योर आईज आर बीइंग प्यूरिफाइड, सो यू मेक एन इंटेंशन, ओ अल्लाह आई विल नॉट सिन विद माई आईज, From this day forth, I make tawbah. From all the sins that I have committed with my eyes, Ya Allah, I make tawbah. And also, you imagine that all the sins of the eyes are being purified. Your eyes are being purified from all the sins that they committed. What are the sins of the eyes? Looking at haram. Looking at someone who is a ghair mahram. Everything which is impermissible to look at, you make tawbah. You say, Oh Allah. And every time you make wudu, you make an intention that Ya Allah, I will not sin with my eyes. And you also imagine, you envisage this, that your eyes are being purified from the sins of the eyes. Aankhon ke gunah Allah muaf farma raha hai. Ye imagine bhi karna hai, tasavvur bhi karna hai, aankhon ke gunahon se toba bhi karni hai. Isi tarah when you clean your nose, jab naak saaf kare us waqt kya sochna hai, kya tasavvur karna hai? जब नाक साफ करेंगे तो यह सोचना है कि आज के बाद मैंने खोजी नहीं बनना, एक स्निफर डॉग नहीं बनना। स्निफर डॉग आप जानते हैं, एयरपोर्ट्स पर स्निफर डॉग होते हैं, वो कुत्ते वो सूंघ के बता देते हैं कि इसके बैग में क्या है। हमारे यहां इंसानों में भी आदत है, फुलाने क्या किया, एक खोजी बन जाते हैं, हम डिटेक्टिव बन जाते हैं। नाक का गलत इस्तेमाल यही है, लोगों से बातें करना, फुलां ने क्या किया, फुलां कौन सा क्राइम कर रहा है, फुलां कौन से गुनाह में मुलव्विस है, फुलां कौन से गुनाह का इर्तिकाब कर रहा है, फुलां का कारोबार कैसा जा रहा है, फुलां कामयाब है या नाकाम है, ये नाक का अमल है। मैंने फिलॉसफी ऑफ इस्लामिक लीगल सिस्टम, मकासिद शरिया पर डिटेल लेक्चर्स डिलीवर किए हैं, उसमें हमने तिब्बी बेनिफिट्स भी सलात के बयान किए हैं वजू के, और इसके अलावा मकासिद, यानी हर, हमने इस पर तफसील से हम ये कलाम कर रहे हैं कि अगर फजर की नमाज में दो फर्ज हैं तो क्यों हैं, तीन क्यों नहीं हैं? एक तो हुजूर की सुन्नत है, अंबिया की सुन्नत है, लेकिन इसमें फिलॉसफी क्या है, इसका हकीकी मकसद क्या है?
मकासिदु शरिया की रोशनी में अगर ज़कात 2.5% फ़र्ज है तो 3% क्यों नहीं है? ये एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है। चोर का हाथ क्यों काटा जाता है? फिर उस क्यों के भी दर्जात हैं, बेशुमार दर्जात हैं। ये एक बहुत ही बड़ा एक इल्मी सब्जेक्ट है। इस पर तफसीली कलाम आप ARYQ TV के लेक्चर्स पर आप सुनते रहते हैं। अलामा वकार पाशा साहब उस दिन भी बता रहे थे कि अवामी खिताब तो होते ही हैं, लेकिन मेरा सबसे पसंदीदा मौजू जो इन्हें पसंद आया है TV पर जो देखते हैं, ये फरमा रहे थे वो उसूल फिक्र के मकासद पर जो लेक्चर्स थे वो इनको बहुत पसंद आए हैं। हमें भी हौसला अफजाई होती है जब हैदराबाद दक्कन के मशहूर और मारूफ बल्कि हिंदुस्तान के मशहूर और मारूफ अरेक्टर जब यूं हमारे बुजुर्ग हमारी हौसला अफजाई फरमाते हैं। और यूं हौसला अफजाई करने के लिए भी बड़ा दिल चाहिए, हर बंदा यूं हौसला अफजाई करता भी नहीं है। लेग पुलिंग वाले भी बहुत होते हैं, इनकी मोहब्बत है। अल्हम्दुलिल्लाह के ऐसे अकाबिर उलमा और ऐसे अकाबिर अरेक्टर्स और स्पीकर्स हमारी इन कन्वेंशन में मौजूद हैं। तो मैं क्या कह रहा था, तो जब नाक साफ करें तो उस वक्त ये सोचना है कि आज के बाद लोगों के मुतालिक खोजी बन के नहीं रहना, खोज लगाने की कोशिश करना फुलां क्या कर रहा है फुलां क्या कर रहा है, नहीं। मिन हुस्निल मरई तर्कु मा ला यानी, मिन हुस्निल इस्लामी, इस्लाम की खूबसूरतियों में यही है कि जिस चीज़ का आपको ताल्लुक नहीं, जिस चीज़ से आपको ताल्लुक नहीं उसको तर्क कर दें। इसी तरह जब कान का मसा करेंगे तो कान के गुनाहों से तौबा करेंगे, सर का मसा करेंगे तो ख्यालात को पाक करने का इरादा करेंगे, फिर ख्यालात को बुरे ख्यालात से बचने का जो प्रैक्टिकल मेथड है इसमें फिर 5 स्टेजेस हैं। एक हाजिस है, एक हदीस नफ्स है, एक खातिर है, एक आजम है, एक हम है। ये बुरे ख्यालात हैं, इनके 5 डिफरेंट स्टेजेस हैं। हर वजू में एक स्टेज का मुकाबला करना, यानी 5 डिफरेंट स्टेजेस हैं। हर रोज जब आप वजू करेंगे 5 नमाजों के लिए तो आप अपने ख्यालात का तज़किया यूं करेंगे, यानी ये जहन का तज़किया है, अपने ख्यालात को, अपने जहन को बुरे ख्यालात से पाक रखना, इसका प्रैक्टिकल मेथड है। बहरहाल ये वजू का तरीका है। फिर इसके अलावा ये तसव्वुर करना वजू के दौरान कि वजू के इस पानी से बरोज़े क़यामत माय फेस विल बी इल्यूमिनेटेड, मेरा चेहरा नूरानी हो जाएगा। द नूर ऑफ माय फेस विल इंक्रीज ऑन द डे ऑफ जजमेंट विद द ब्लेसिंग्स ऑफ दिस वाटर ऑफ वुदू। सो यू इमेजिन दिस, यू इन्विजेज दिस, व्हेन यू वॉश योर फेस यू थिंक दिस इज द वाटर विद विच माय फेस विल बी इल्यूमिनेटेड ऑन द डे ऑफ जजमेंट, माय हैंड्स विल बी इल्यूमिनेटेड ऑन द डे ऑफ जजमेंट, माय फीट विल बी इल्यूमिनेटेड ऑन द डे ऑफ जजमेंट। ये तसव्वुर करना कि मेरे चेहरे के नूर का इजाफा बरोज़े क़यामत इसी वुज़ू के पानी से होगा। सो वुज़ू में जितना कंसंट्रेशन का लेवल हाई होगा उतनी ही कंसंट्रेशन आपको नमाज में मिलेगी। अब नमाज में मुकम्मल तौर पर तवज्जो हासिल करने के लिए आज की इस नशिस्त में हम सिर्फ 6 पॉइंट्स बयान करेंगे जो नमाज के इंटरनल पॉइंट्स में से एक पॉइंट है जो फिर 6 अकसाम पर मुनकसिम होता है। एक पॉइंट उसकी फिर 6 किस्में हैं, यानी इंटरनली नमाज में कंसंट्रेशन हासिल करने के लिए 5 पॉइंट्स हैं। उन 5 में से एक ये है मुतलकन नमाज में क्या क्या सोचना है, मुतलकन जनरली नमाज में क्या सोचना है, मुतलकन जिन चीजों के मुतालिक नमाज में सोचना है वो 6 चीजें हैं। 6 चीजें, उनमें से पहली चीज क्या है, सबसे पहले नमाज की ट्रांसलेशन सीखना बड़ा जरूरी है, नमाज का तर्जमा सीखना बड़ा जरूरी है। It is important that we learn the translation of salah. When we offer our prayer, we are communicating with Allah Jalla wa Ala. This is a secret communication between us and our Lord. Imagine if you are in the court of a king, a famous person, a president of a country, or a prime minister of a country, and you are praising that president. Or that prime minister, and you're praising him in a language that you do not understand yourself, and your motive behind praising the prime minister or the president is to please him. You want to praise him. Why do you want to praise him? You want to please him. You want to make him happy.
Imagine praising someone who is very famous in a language that you don't understand yourself. And imagine that the person that you are praising, the king or the prime minister, the president of a country, some celebrity, someone very famous, he himself is aware of this. He knows that you are praising him in a language that you don't understand yourself. You are praising him, but you don't even know what you are saying. Would you be able to please him? Would you please him? Tell me. Would you please someone in a language that you do not understand yourself? Would he be pleased with you? He won't be pleased with you. He will say, he's saying something about me and he doesn't even understand himself. आप किसी बादशाह की तारीफ कर रहे हैं लेकिन ऐसी जुबान में कर रहे हैं जो जुबान आपको खुद नहीं आती और वो बादशाह भी जानता है ये जो कह रहा है ये खुद भी नहीं जानता क्या कह रहा है तो क्या वो आपकी उस तारीफ से खुश होगा अब गौर करें 40 साल 50 साल बीत गए हम कहते हैं अत्तहियातु लिल्लाह वस्सलावातु लेकिन पता नहीं है क्या कह रहे हैं हम कह रहे हैं अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका वो खल्लाक कायनात वो परवरदिगार आलम उस रब की तारीफ कर रहे हैं लेकिन पता नहीं है क्या कह रहे हैं तो क्या अल्लाह हमारी ऐसी नमाज से खुश होगा मैं ये नहीं कहता नमाज होती नहीं है अदा हो जाती है कायम नहीं होती कायम और अदा में बहुत बड़ा फर्क है तो सबसे पहला पॉइंट क्या है नमाज की ट्रांसलेशन मेमोराइज करनी है क्या करना है नमाज की ट्रांसलेशन याद करनी है मैं आज की इस नशिस्त में आप तमाम भाइयों और बहनों से अर्ज करता हूं आज इरादा कर लें कि हम तमाम नमाज की ट्रांसलेशन को जुबानी याद करेंगे ये अहद कर लें आज कि हम तमाम नमाज की ट्रांसलेशन को जुबानी याद करेंगे इवन अगर आपका इफ यू हैव अ वीक मेमोरी इफ इट्स इम्पॉसिबल फॉर यू यू थिंक दैट इट्स डिफिकल्ट फॉर यू टू मेमोराइज द ट्रांसलेशन देयर इज सच बरका इन दिस इन इंग्लैंड देयर इज अ लॉट ऑफ स्टूडेंट्स अ लॉट ऑफ यंग पीपल हु हैव मेमोराइज द ट्रांसलेशन ऑफ सलाह एंड व्हेन आई आस्क पीपल मेक एन इंटेंशन ए कलेक्टिव इंटेंशन A lot of elderly people, they come to me and they say, it's impossible. These young people can do it. It's possible for them. They have strong memories. It's possible. They can memorize Salah translation. But we can't do it. But I ask them, you make an intention and Allah will make it possible for you. I know people who said that we have a very weak memory. Humare hafze bahut kamzor hai. Nahi ho sakta. Lekin unhone himmat ki, Allah ne aisa karam farmaya ki ek hafte mein unhone namaz ki mukammal translation yaad kar li. So ye possible hai. मत समझिए इम्पॉसिबल है लेकिन इसके लिए हमने ये अहद करना है ये इरादा करना है आज की इस ऑल इंडिया रहमत आलम कमेटी की इस नशिस्त में हमने सबसे पहला सबक ये हासिल किया है जो हम अपने साथ इंशाअल्लाह ताला ले जाएंगे और इस पर अमल करेंगे कि हमने नमाज की ट्रांसलेशन याद करनी है सब ने इंशाअल्लाह इसके लिए आलिम होना जरूरी नहीं है सर्फ नहा पढ़ना जरूरी नहीं है अरबिक लैंग्वेज जरूरी नहीं है अगर आपकी फर्स्ट लैंग्वेज इंग्लिश है हिंदी है उर्दू है जो भी है आप उस लैंग्वेज में नमाज की ट्रांसलेशन आप खरीद लें और आप नमाज का तर्जुमा याद कर लें नमाज का तर्जुमा जब याद हो जाएगा और नमाज अदा करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे फिर नमाज की ट्रांसलेशन पर आप गौर करेंगे जब अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ेंगे तो तवज्जो करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आप महसूस करेंगे जो आप पढ़ रहे हैं उस पर तवज्जो करेंगे गौर करेंगे तो नमाज में इंशाअल्लाह ताला खुशू खुदू हासिल होगा यह पहला पॉइंट है दिस इज द फर्स्ट पॉइंट सेकेंड पॉइंट जब आप नमाज अदा कर रहे हैं और याद रखिए मेरे पास वक्त नहीं है कि मैं इस पर दलाइल पेश करूं हर पॉइंट पर तफसीली दलाइल कुरान और सुन्नत की रोशनी में मैं पेश कर चुका हूं ये सारे लेक्चर्स इंटरनेशनल मीडिया पर डिलीवर हो चुके हैं यूट्यूब पर भी आपको ये लेक्चर्स मिल सकते हैं अगर किसी को रेफरेंसेज चाहिए तो इंशाल्लाह वो रेफरेंसेज आपको वहां मिल जाएंगे अभी मैं इंशाल्लाह सिर्फ पॉइंट्स बयान कर रहा हूं सेकंड पॉइंट क्या है सेकंड पॉइंट ये है कि ज्यों ही आप नमाज शुरू करें आप ये इमेजिन करें तसव्वुर करें कि आसमान से अल्लाह के फरिश्ते नाजिल हो रहे हैं और आपके पांव से लेकर आपके पांव के गिर्द आपके पूरे जिस्म के गिर्द फरिश्ते गर्दिश कर रहे हैं घूम रहे हैं और आपके जिस्म से लेकर फ्रॉम योर फीट ऑल अराउंड योर बॉडी टू द हेवंस द एंजल्स ऑफ अल्लाह जल्ला वाला हुआ सराउंडिंग यू एंजल्स ऑफ अल्लाह जल्ला वाला जब एक मोमिन पूरी यकसुई के साथ नमाज अदा करता है तो अल्लाह जल्ला वाला के फरिश्ते आसमान से नाजिल होते हैं उसकी नमाज के लिए नाजिल होते हैं
ये नमाज की बरकत है। तो जब आप नमाज में ये तसव्वुर बांधेंगे, मैं नमाज अदा कर रहा हूं, मेरी इस नमाज की बरकत से अल्लाह जल्ला वाला फरिश्तों को भेज रहा है, मैं नमाज अदा कर रहा हूं, मेरे पास क्रिकेट लगा हुआ है, इंडिया वर्ल्ड कप खेल रहा है, मेरी तवज्जो उस तरफ है, बताने वाले बता रहे हैं इतना स्कोर हो गया, इतना स्कोर हो गया, फौरन नमाज अदा करने की जल्दी है कि फौरन नमाज खत्म करूं, हां क्योंकि मैच देखना है। फौरन अपने आप से आप कहेंगे, मैं कहूंगा साकिब क्या सोच रहा है, क्या सोच रहा है, तेरी इस नमाज के लिए अल्लाह जल्ला वाला के फरिश्ते आसमान से नाजिल हो रहे हैं और तू क्रिकेट के मुतालिक सोच रहा है, उन फरिश्तों को इमेजिन करना है। यानी आप सोच लें, जो भी आपके जहन में आपके पसंदीदा स्पोर्ट्स हैं या कारोबार है या कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज के ख्यालात जो अक्सर नमाज के दौरान आते हैं, जो ही आप तसव्वुर बांधेंगे कि आसमान से फरिश्ते मेरी इस नमाज के लिए नाजिल हो रहे हैं और मैं दुनिया के मुतालिक सोच रहा हूं, तो फौरन आप मुतनब्बे हो जाएंगे, तंबीह करेंगे, अपने आप को अलर्ट करेंगे। ये दूसरा पॉइंट है। फिर आपसे अर्ज करता हूं, पहला पॉइंट क्या है नमाज की जी? अब मैं नहीं कहूंगा, आप कहेंगे। पहला पॉइंट क्या है नमाज की? ट्रांसलेशन का उर्दू में ट्रांसलेशन क्या है? सो नमाज की ट्रांसलेशन, नमाज का तर्जमा। दूसरा पॉइंट जी, सब कहें तसव्वुर किस चीज का? हां, आसमान से फरिश्ते नाजिल हो रहे हैं। तीसरा पॉइंट यह तसव्वुर करना है कि आप पुल सिरात पर खड़े हैं, अपना जो मुसल्ला है इसको इमेजिन करना है कि यह पुल सिरात है। जस्ट इमेजिन दैट, शॉप दिन सोट थिन दिन है, पुल सिरात पे खड़े हैं, आपकी दाएं जानिब जन्नत है, बाएं जानिब जहन्नुम है, आगे अल्लाह की मार्फत के दरवाजे खुल रहे हैं, आपके सर के ऊपर मलकुल मौत है। यह स्पेक्टिकल इमेजिन करना है, यह तसव्वुर करना है कि अगर मेरे ख्यालात, अगर मेरा जहन जरा भी फिसला तो मैं जहन्नुम में गिर जाऊंगा। यह इमेजिन करना, यह तसव्वुर करना है, पुल सिरात को तसव्वुर में लाना है, पुल सिरात का ख्याल जहन में लाना है कि मैं पुल सिरात पर खड़ा हूं, मेरी दाएं जानिब जन्नत है, बाएं जानिब जहन्नुम है, आगे अल्लाह की मार्फत के दरवाजे खुल रहे हैं। हमारे सूफिया फरमाते हैं कि मार्फत के दरवाजों को इमेजिन करना इब्तिदा में मुश्किल है, तो आप काबतुल्लाह के दरवाजे को इमेजिन कीजिए, काबतुल्लाह के दरवाजे को तसव्वुर कीजिए कि काबतुल्लाह का दरवाजा सामने। फिर रफ्ता रफ्ता इंशाअल्लाह ताला जब यह तसव्वुर जम जाएगा, इस्तिकरार पकड़ लेगा, एक वक्त आएगा कि अल्लाह की मार्फत के दरवाजे आपको नजर आना शुरू हो जाएंगे। तो पहला पॉइंट क्या है? ट्रांसलेशन। सेकंड पॉइंट तसव्वुर करना है कि एंजल्स आसमान से फरिश्ते नाजिल हो रहे हैं और मेरे इर्द गिर्द यूं घूम रहे हैं, मेरे पूरे जिस्म के गिर्द आसमान तक फरिश्ते घूम रहे हैं। तीसरा पॉइंट क्या था? पुल सिरात का तसव्वुर करना। चौथा पॉइंट क्या है? आप जानते हैं शरीयत मुतहरा में हुक्म यह है कि नमाज पढ़ रहे हो तो यूं अदा करो गोया कि तुम अल्लाह को देख रहे हो, अगर यूं अदा नहीं कर सकते तो यूं सोचो कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है। हमारे बुजुर्ग फरमाते हैं कि देखिए अल्लाह को देखना तो मुमकिन नहीं है, इंसान अल्लाह को देख तो नहीं सकता, लेकिन यह तसव्वुर कर सकता है कि इंसान के दिल पर अल्लाह का नाम लिखा हुआ है। अल्लाह तो नजर नहीं आता लेकिन अल्लाह का नाम नजर आता है, तो आप इमेजिन करें कि अल्लाह लिखा हुआ है अल्लाह, या ये तसव्वुर करें कि आपके दिल पर अल्लाह लिखा है, या ये तसव्वुर करें कि आपके बिल्कुल सामने अल्लाह लिखा हुआ है और उस पर फोकस करें, अल्लाह के नाम पर फोकस करें। इस पर आप जितनी तवज्जो करेंगे आपको नमाज में कंसंट्रेशन हासिल होगी। फिर अर्ज करता हूं, पहला पॉइंट क्या है? ट्रांसलेशन ऑफ सलाह। दूसरा जी तसव्वुर ऑफ द एंजल्स, फरिश्तों का। तीसरा पुल सिरात। चौथा पॉइंट अल्लाह का नाम, अल्लाह के नाम पर गौर करना। अच्छा, इसमें ये छह पॉइंट्स हैं, ये अगर आपको जबानी याद हो गए तो बहुत सारे नौजवान बुजुर्ग कहते हैं कि हम फकत एक पॉइंट पर गौर करते हैं, यानी ये छह पॉइंट अगर जहन में होंगे तो एक पॉइंट से तवज्जो हटेगी, दूसरे पॉइंट पर चले जाएं। यानी अगर आप थोड़ी देर के लिए तसव्वुर कर रहे हैं आसमान से फरिश्ते नाजिल हो रहे हैं, तवज्जो हट जाती है, तो फौरन पुल सिरात पर के मुतालिक तवज्जो करें।
पुल सिरात से तवज्जो हट जाती है तो फौरन तसव्वुर करें कि आप अल्लाह के नाम को देख रहे हैं, यानी आपका जहन इन छह पॉइंट्स में गर्दिश कर रहा होगा और साथ साथ ट्रांसलेशन भी जहन में होगा, तर्जमा साथ साथ जहन में होगा। कितने पॉइंट्स बताए गए? चार पॉइंट्स। पांचवा पॉइंट क्या है? पांचवा पॉइंट यह है कि आपने बार बार, अच्छा ये एक्सटर्नल भी है इंटरनल भी है, यानी जब आप नमाज से बाहर हैं नमाज शुरू करने से पहले भी ये पॉइंट इस पर तवज्जो देनी है, और जब नमाज शुरू हो जाए तो दौरान नमाज भी बार बार अपने आप को याद दिलाना है, ये पांचवा पॉइंट। लेकिन चूंकि हम एक्सटर्नल पॉइंट्स पर आज कलाम नहीं कर रहे, आज सिर्फ इंटरनल पॉइंट्स जो पांच हैं उनमें से एक जो छह अकसाम पर मुनकसिम होता है उस एक पर कलाम कर रहे हैं, मुतलकन नमाज में क्या सोचना है। और उनमें से एक यह है कि बार बार दौरान नमाज खुद को याद दिलाना है कि यह मेरी जिंदगी की आखिरी नमाज है, बार बार याद दिलाना है, दिस इज द लास्ट प्रेयर ऑफ माई लाइफ, ये मेरी जिंदगी की आखिरी नमाज है, बार बार खुद को याद दिलाते रहें, दिस इज द लास्ट प्रेयर ऑफ माई लाइफ। अब सोचें कि अगर किसी को इस बात का यकीन हो जाए कि ये मेरी जिंदगी की आखिरी नमाज है, आप नमाज अदा कर रहे हैं, यू पर्सुएडेड योरसेल्फ, आपने अपने दिल को आमादा कर लिया, तैयार कर लिया कि ये मेरी जिंदगी की हकीकतन आखिरी नमाज है, आपने नमाज जोहर अदा की, जोहर के बाद कुछ तकलीफ महसूस हुई, आप डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर कहता है कि आप एक ऐसे मर्ज में मुबतला हैं कि अब आप फकत तीन चार घंटों के मेहमान हैं, तीन चार घंटों के बाद आपका इंतकाल हो जाएगा, अब आप तवज्जो कीजिए, तीन चार, आपको यकीन है कि तीन चार घंटों के बाद आपकी मौत वाकई हो जाएगी, अब आप नमाज असर अदा कर रहे हैं, आपके साथ कुछ लोग खेल रहे हैं, दुनिया की बातें कर रहे हैं, अपने कारोबार की बातें कर रहे हैं, कोई फुटबॉल देख रहा है, कोई क्रिकेट देख रहा है, इंतहाई इंटरेस्टिंग बातें कर रहे हैं, लेकिन आपको पता है दिस इज योर लास्ट अपॉर्चुनिटी टू पर्सुएड अल्लाह जल्ला वाला, दिस इज योर लास्ट अपॉर्चुनिटी टू मेक सजदा टू प्रोस्ट्रेट बिफोर अल्लाह जल्ला वाला, ये आपकी जिंदगी का आखिरी मौका है अपने रब को राजी करने का। आपके कंधों पर गुनाहों का अंबार है, गुनाहों का बोझ है, लाखों करोड़ों अरबों संखों गुनाह आपके कंधों पर हैं, और आपको पता है अब आज की रात आपकी कब्र में होगी, अब आपके साथ दुनिया के जो मामूलात हो रहे हों, कोई खेल रहा है, कोई दुनिया की बातें कर रहा है, आपकी तवज्जो जरा भी उनकी जानिब जाएगी तो आप फौरन अपने आप को अलर्ट करेंगे, साकिब क्या कर रहा है, मैं अपने आप को, मैं जब भी कलाम कर रहा हूं अपने आप से कलाम कर रहा हूं, ये जो जितनी भी गुफ्तगू है हमारी पूरी कोशिश होती है कि मैं ये ना कहूं कि मैं आपको बता रहा हूं, मैं दर हकीकत अपनी इस्लाह की भी कोशिश कर रहा हूं, तो मैं अपने आप से क्या कहूंगा, मैं अपने आप से यही कहूंगा साकिब ये तो दुनिया में रहेंगे, ये तो यहां रहेंगे, ये तो क्रिकेट भी देखेंगे, फुटबॉल भी देखेंगे, ये स्पोर्ट्स भी खेलेंगे, लेकिन तेरा ये आखिरी मौका है, दिस इज योर लास्ट अपॉर्चुनिटी टू पर्सुएड अल्लाह, टू बेग अल्लाह जल्ला वाला टू फॉरगिव ऑल योर सिंस, टुनाइट यू विल बी इन योर कब्र, टुनाइट यू विल बी इन योर ग्रेव, आज आखिरी मौका है अपने रब को राजी करने का। और इस आखिरी मौका, ये अल्लाह ने तो आखिरी मौका दिया है, अब इस दौरान भी तू दुनिया के मुतल्लिक सोच रहा है, ये लोग तो यहां रहेंगे, तू आज रात कब्र में होगा, आप इमेजिन करें, जिसको इस बात का यकीन हो जाए कि ये उसकी जिंदगी की आखिरी नमाज है, उसकी कंसंट्रेशन का लेवल क्या होगा, उसकी तवज्जो का लेवल क्या होगा। तो बार बार नमाज में जरा भी ये ख्याल आए, दुनिया के मतलब ख्याल आए, तो फौरन अपने आप को अलर्ट कर लें कि ये मेरी जिंदगी की आखिरी नमाज है, ये मेरी जिंदगी की आखिरी नमाज है। तो ये पांचवा पॉइंट है, तो इससे आपको नमाज में तवज्जो और यकसी हासिल होगी। पहला पॉइंट क्या था? नमाज की ट्रांसलेशन याद करना, और ये आप कब तक याद कर लेंगे इंशाल्लाह? एक हफ्ते में, एक हफ्ते में, यानी अपना टारगेट सेट कर लें आप। आज क्या दिन है जी? आज इतवार है ना, तो आइंदा संडे तक इंशाल्लाह ताला सबसे पहले शायद सब मैं आपको फोन करके पूछूंगा कि आपने याद की है कि नहीं। हाँ आप याद करेंगे तो इंशाल्लाह ताला जितने कारकुनान हैं वो सारे याद कर लेंगे इंशाल्लाह, सब याद करेंगे ना इंशाल्लाह। दूसरा पॉइंट क्या था? तसव्वुर फरिश्तों का। तीसरा पॉइंट क्या था जी?
फुल सिरात, गुड माशाल्लाह। चौथा पॉइंट क्या है? माशाल्लाह। पांचवा पॉइंट क्या है? हाँ, क्या कहने, माशाल्लाह। अल्लामा वकार पाशा साहब, मजा है ना इस बात में। वो साकिब शामी साहब ने तकरीर की, मजा आ गया। बड़ी इश्क और मोहब्बत के ऐसे निकात, इल्मी निकात, क्या जोशीला अंदाज था, बहुत मजा आया। दो घंटे के बाद पूछा, कहा क्या था? कुछ याद नहीं है। कुछ याद नहीं है। ये असल चीज है, ये असल चीज है। मजा आ रहा है ना, मुझे भी मजा आ रहा है जो कह रहा हूं आप रिपीट कर रहे हैं और आप जबानी याद कर रहे हैं, माशाल्लाह। हाँ, उसका अपना है, वो जोश है, जज्बा है, उसकी भी जरूरत है, लेकिन होश की भी जरूरत है। हमें दोनों चाहिए। यही ऑल इंडिया रहमत आलम कमेटी का मोटिव और मकसद है, अकीदा भी दे और इस्लामी माशरा भी साथ हो। और ये जो निकात बयान कर रहा हूं मैं, जहां भी बयान करता हूं, अक्सर कहा जाता है कि कहीं भी हमने ये निकात नहीं सुने। मुद्दत से नमाजें अदा कर, लेकिन हमें नहीं पता था कि नमाज में तवज्जो यकसुई हासिल करने का यह प्रैक्टिकल मेथड है। तो आइए, सिर्फ बुजुर्ग उलमा सूफिया वो जानते हैं इनको। आखिरी पॉइंट क्या है? आखिरी पॉइंट यह है कि जब नमाज अदा कर रहे हूं तो यह सोचें कि यह वही नमाज है जो मेरे आका अदा किया करते थे। वो मैंने बताया था ना, इन्ना आतेना कल कौसर। आगे क्या है? अब देखिए, माशाल्लाह बुजुर्गों की बरकत है, कैसे लिंक पैदा हो जाता है। फसल्ली लिरब्बिका वन्हर। हाँ, ये जो हिबा होता है ना, एक वाहिब है, एक महूब लहू है। अगर कोई किसी को हिबा करे, एक हिबा काबले इकाला होता है, एक गैर काबले इकाला होता है। अच्छा, आज टेक्निकल बहस नहीं करूंगा, सिर्फ इतना बता दूं कि जब अल्लाह ने महबूब को सब कुछ अता फरमा दिया तो ये फरमाया, इसके बदले तू मुझे नमाज दे दे, ताकि महबूब जो कुछ मैंने तुझे अता किया, लोग ये ना समझें। एक तो इताउन है ना, आता युती, एक इता है। इता और इता में फर्क ये है, इता में अता करना है ऐसा अता करना कि अता करने वाला वापस भी ले सकता है, लेकिन इता ऐसा इता है कि जो मुअती है देने वाला, उसने हमेशा हमेशा के लिए दे दिया, हमेशा हमेशा के लिए दे दिया। अब कोई ये न कहे, और ये हिबा गैर काबिले इकाला है, गैर काबिले इकाला है। महबूब, मैंने तुझे अलकौसर अता फरमाया, मैंने तुझे अलकौसर अता फरमाया, सारी कायनात का मालिक बना दिया। अब कोई ये ना कहे, मालिक बनाया होगा लेकिन फिर मिल्कियत वापस ले ली होगी। फरमाया ना, फसल्ली लिरब्बिका वन्हर, इसके बदले महबूब तू मुझे नमाज दे दे, ताकि ये कॉन्ट्रैक्ट पक्का हो जाए और तेरी मिल्कियत हमेशा हमेशा के लिए हो जाए। अच्छा, अल्लाह ने अपने महबूब को सब कुछ अता क्यों फरमाया? हाँ, क्यों अता फरमाया? ये तो मैंने आपको बता दिया ना कि अल्लाह ने क्या अता फरमाया, अलकौसर। अलकौसर क्या है? अलकौसर का माना क्या है? इमाम राजी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, ये कौसर, ये फौअल के वजन पर ये कसरत से मुबालगा है। फौअल, ये कसरत से मुबालगा है। और कौसर यानी एक होता है कलील, एक है कलील। कलील की जिद है कसीर। कलील किसे कहते हैं? जो थोड़ी क्वांटिटी में हो, कम मिकदार में, उसे क्या कहते हैं? कलील। और उसका ऑपोजिट क्या है? कसीर। कसीर के बाद फिर आता है अक्सर, अक्सर के बाद आता है कौसर, और कौसर के बाद फिर आता है अल कौसर। एक कलील है, कलील के बाद कसीर है, कसीर के बाद अक्सर है, अक्सर के बाद कौसर है, कौसर के बाद फिर क्या है? अल कौसर। अल्लाह ने अपने महबूब को कलील नहीं अदा फरमाया, कसीर भी नहीं, अक्सर भी नहीं, कौसर भी नहीं, अल कौसर अदा फरमाया, अल कौसर। अच्छा, ये सवाल पैदा होता है ना कि अल्लाह का अल कौसर क्या है? हम कहते हैं ना, अल्लाह ने महबूब को इतना इल्मे गैब अता फरमाया है, इतना नहीं अता फरमाया। उंगलियों पर शुमार करने की कोशिश करते हैं, उंगलियों पर शुमार करने की कोशिश करते हैं, इतना दिया होगा, इतना नहीं दिया होगा, फुला एतबार से नूर है, फुला एतबार से नूर नहीं है, फुला एतबार से फुला फुला इख्तियारात अदा किए हैं, फुला फुला इख्तियारात अदा नहीं किए, अपनी उंगलियों पर शुमार करने की कोशिश करते हैं। मैं कहता हूं, अल्लाह ने अपने महबूब को अल कौसर अदा फरमाया,
क्या हम अल्लाह के अलकौसर को शुमार कर सकते हैं? क्या ये मुमकिन है? अल्लाह का अलकौसर तो बहुत ज्यादा है, हम अल्लाह के कलील को शुमार नहीं कर सकते। अल्लाह के कलील को शुमार नहीं कर सकते। अल्लाह का कलील क्या है? अल्लाह इरशाद फरमाते कुल मताउद्दुनिया कलील, कुल मताउद्दुनिया कलील। महबूब फरमा दीजिए सारी दुनिया में जो कुछ भी है अल्लाह के नजदीक कलील है। सारी दुनिया में जो कुछ है, तमाम दुनिया का तमाम माल मता अल्लाह के नजदीक क्या है? कलील है, कलील है। अच्छा, सारी दुनिया में जो कुछ है क्या आप शुमार कर सकते हैं? सारी दुनिया तो बहुत बड़ी है भाई, आप अपने घर की चीजों को शुमार नहीं कर सकते, आप अपने कमरे की चीजों को शुमार नहीं कर सकते। आपके घर में अनाज कितना है, गंदम कितना है, चावल कितने हैं, चीनी कितनी है, नमक कितना है, फ्रूट्स कितने हैं, क्या शुमार कर सकते हैं? उनकी मकदार शुमार कर सकते हैं? घर के अफराद और हर हर फर्द आपके घर में, और फिर अल्लाह की मखलूकात, अल्लाह की मखलूकात आप जानते हैं कितनी है? इंसान का दिमाग, इंसान का जहन, फकत इंसान के दिमाग में 70 खरब आसाबी खुलिए हैं, 70 खरब आसाबी खुलिए हैं, उनको शुमार कर सकते हैं? आप गिन सकते हैं? अल्लाह की मखलूक तो बहुत बड़ी है, अल्लाह की मखलूक को उंगलियों पर शुमार करना नामुमकिन है। घर में कितनी अशिया हैं? आप अपने घर की अशिया को शुमार नहीं कर सकते तो अपने शहर की अशिया को कैसे शुमार करेंगे? आपके शहर में कितनी चीजें हैं भाई? शहर में इंसान कितने हैं, मर्द कितने हैं, औरतें कितनी हैं, बच्चे कितने हैं, बूढ़े कितने हैं, जानवर कितने हैं, हैवानात कितने हैं, नबातात, जमादात, शजरात कितने हैं, फूल कितने हैं, कलियां कितनी हैं, कांटे कितने हैं, रेत कितनी है, जर्रात कितने हैं, पानी कितना है, पानी के अंदर जितनी अल्लाह की मखलूकात हैं मछलियां कितनी हैं, और फिर जमीन पर रेंगने वाले कीड़े कितने हैं, क्या आप शुमार कर सकते हैं? नहीं कर सकते। क्या आप अपनी उंगलियों पर गिन सकते हैं? नहीं गिन सकते। क्या ये मुमकिन है? नहीं मुमकिन। शहर की चीजें नहीं गिन सकते तो पूरी स्टेट की चीजें कैसे गिनेंगे? स्टेट की चीजें नहीं गिन सकते तो पूरे मुल्क की अशिया को कैसे आप शुमार करेंगे? नहीं शुमार कर सकते। जब आप अपने मुल्क की चीजों को शुमार नहीं कर सकते तो पूरी दुनिया की चीजों को कैसे शुमार करेंगे? क्या मुमकिन है? नहीं। और जब हमने पूरी दुनिया पर गौर किया तो पता चला अल्लाह इरशाद फरमाए सारी दुनिया में जो कुछ है कुल मताउद्दुनिया कलील, मताउद्दुनिया कलील। महबूब फरमा दीजिए इस सारी दुनिया में जो कुछ है अल्लाह के नजदीक कलील है, अल्लाह के नजदीक कलील है। और क्या अल्लाह ने अपने महबूब को कलील अता फरमाया? अल्लाह ने अपने महबूब को कलील अता फरमाया? क्या हम अल्लाह के कलील को शुमार कर सकते हैं जो ये कहता है हम गिन सकते हैं? इतना इल्मे गैब दिया, इतना नहीं दिया, इतना इख्तियार दिया, इतना नहीं दिया, हुजूर को फुना तसर्रुफात अता फरमाए, फुना नहीं अता फरमाए। मैं कहता हूं अपनी उंगलियों पर शुमार करने वाले तू गौर कर, तू अल्लाह के कलील को शुमार नहीं कर सकता तो अल्लाह के कसीर को कैसे शुमार करेगा? अल्लाह के कलील को शुमार नहीं कर सकता तो अल्लाह के कसीर को कैसे शुमार करेगा? जब तू अल्लाह के कसीर को शुमार नहीं कर सकता तो अल्लाह के अक्सर को कैसे शुमार करेगा? जब अल्लाह के अक्सर को शुमार नहीं कर सकता तो अल्लाह के कौसर को कैसे शुमार करेगा? जब अल्लाह के कौसर को शुमार नहीं कर सकता तो आमना के लाल के अल कौसर को कैसे शुमार करेगा? अल्लाह ने अपने महबूब, अच्छा अल्लाह ने अपने महबूब को सारी कायनात का मालिक बनाया क्यों? इस पर भी तवज्जो कीजिएगा, क्यों मालिक बनाया अल्लाह अज़्ज़वजल ने? अच्छा, एक तो यह है, वो बहुत तवील बहस हो जाएगी, मैं नमाज की जानी वापस आता हूं। एक नुक्ता सिर्फ आपकी तबीयतों की ज़ियाफ़त के लिए सिर्फ एक नुक्ता इंशाल्लाह पेश करता हूं कि अल्लाह ने अपने महबूब को हर चीज का मालिक क्यों बनाया? अल्लाह ने अपने महबूब को ये हिबा क्यों किया, ये तोहफा क्यों दिया? याद रखिए मुहिब अपने महबूब को तोहफे दिया करता है। जब इंसान को किसी से प्यार हो जाए ना, मोहब्बत हो जाए, तो मुहिब अपने महबूब को तोहफे दिया करता है। ये मोहब्बत का तकाजा है, ये प्यार का तकाजा है।
ये आवाज आपको क्लियर आ रही है? जब मैं आवाज मेरी बुलंद होती है तो कटती तो नहीं ना आवाज? सही। अल्लाह ने अपने महबूब को सारी दुनिया, सारी कायनात तोहफतन अता फरमा दी। क्यों? आप जानते हैं कि आम मुहावरों में दुनिया में अगर आपको किसी से प्यार हो जाए ना, किसी से मोहब्बत हो जाए, तो महीब अपने महबूब को अक्सर कहा करता है। अरबी का एक मकूला है, फुलानुन युहिब्बु फुलानन बिहैसु युकल्लिबु लहुल क़िबला। फुलान फुलान से इतना प्यार करता है कि अपने महबूब के प्यार में किबला ही बदल दे। अरब अक्सर कहते हैं, लेकिन क्या आज तक दुनिया में इश्के मजाजी वाले किसी महिब ने अपने महबूब के लिए किबला बदला? कोई नहीं बदलता। ये कहने की बातें हैं, कहता हर कोई है, करता कोई नहीं है। अल्लाह इरशाद फरमाता है, मेरे महबूब, जब दुनिया वाले, दुनिया के ये झूठी मोहब्बत के दावेदार जब अपने महबूब से कहेंगे, महबूब मैं तुझसे बहुत प्यार करता हूं, बहुत इश्क करता हूं, तेरे लिए सब कुछ कर सकता हूं, क्या कर सकता है, किबला बदल सकता हूं, कहा उस महिब को खुद महसूस होगा मैं झूठ बोल रहा हूं, मैं कहता तो हूं लेकिन करता नहीं हूं। लेकिन कहीं उसके जहन में यह ख्याल ना आए कि अल्लाह का प्यार भी ऐसा है, महबूब दुनिया वाले, दुनिया के झूठे आशिक ये कहा करेंगे, है मेरे महबूब तेरे प्यार में किबला बदल दूंगा, लेकिन ये कहने की बातें हैं, करता कोई नहीं है, लेकिन मुझे रब का प्यार ऐसा प्यार नहीं है। महबूब कद नरा तकल्लुबा वजहिका बिस्समाई फलनुवल्लियन्नका क़िबलतन तरदाहा। महबूब तू नमाज अदा कर रहा होगा, तेरे दिल में ये ख्याल गुजरेगा किबला बदल जाए, महबूब तेरे प्यार में तेरा रब किबला ही बदल देगा। मुहिब अपने महबूब से कहते हैं ना, है मेरे महबूब तेरे प्यार में आसमान से तारे तोड़ के ला सकता हूं। हर शख्स जानता है मुहिब जब ये कहता है ना, झूठ बोल रहा होता है, खुद उसे महसूस होता है, उसका दिल गवाही दे रहा होता है, अरे मैं झूठ बोल रहा हूं। ये कहने की बातें हैं, करता कोई नहीं है, कहता हर कोई है। अल्लाह फरमाता है, महबूब तू एक मर्तबा उंगली उठा के देख, तेरे प्यार में इस चांद के दो टुकड़े ना कर दूं तो मुझे रब ना कहना। चांद झुक जाता जिधर उंगली उठाते महद में, क्या ही चलता था इशारों पे खिलौना नूर का। मुहिब दुनिया में कहते हैं ना अपने महबूब से, तेरे लिए महबूब तेरे प्यार में तू चाहे तो एक जहान आबाद कर दूं। क्या कोई जहान आबाद करता है? हाँ, कहता हर कोई है, करता कोई नहीं है। अल्लाह इरशाद फरमाता है, महबूब लौला का लमा खलकतु दुनिया। महबूब ये सारी दुनिया मैंने आबाद की ही तेरे लिए है, ये सारी कायनात बनाई ही तेरे लिए है। महबूब दुनिया में लोग कहते हैं, महबूब तेरे प्यार में एक जहान आबाद कर दूं, करता कोई नहीं है, लेकिन मेरा प्यार सच्चा है, मेरी मोहब्बत सच्ची है। महबूब सारी कायनात बनाई ही तेरे लिए है, इसीलिए बरेली का कलंदर कहता है, ये सबा सनक, ये सबा सनक वो कली चटक, ये जुबा चहक नबी जो झलक, ये महक झलक ये चमक दमक, सब उसी के दम की बहार है। कहा ये सब कलंदर लाहौरी ने कहा, हो ना ये फूल तो बुलबुल कतरन नुन भी ना हो, चमने दहर में कलियों का तबस्सुम भी ना हो, ये ना साकी हो तो फिर मैं भी ना हो, कुन भी ना हो, बज़्मे तौहीद भी दुनिया में ना हो,
تم بھی نہ ہو. میں کہتا ہوں یہ تو علامہ اقبال ہیں, ان کا بہت بڑا مقام, بہت بڑا مقام, لیکن میرے اعلیٰ حضرت کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں یہ سبا سے نقب و کلی چٹک, یہ زباں چہک لب جو جھلک, یہ مہک جھلک, یہ چمک دمک سب اسی کے دم کی بہار ہے. یہ سمن یہ سوسن یا سمن, یہ بنفش سنبل نسترن, گل سرو لالا بھرا چمن, وہی ایک جلوہ ہزار ہے, وہی ایک جلوہ ہزار ہے, وہی ایک جلوہ ہزار ہے. وہ نہ تھا تو باغ میں کچھ نہ تھا, وہ نہ ہو تو باغ ہو سب تھنا, بادب جھکا لو سرے بلا کہ میں نام لوں گل باغ کا, گل تر محمد مصطفیٰ چمن ان کا پاک دیار ہے. اور پھر زمین و زماں تمہارے لیے, مکین و مکان تمہارے لیے, چنی میں چنا تمہارے لیے, بنے دو جہاں تمہارے لیے, دہن میں زباں تمہارے لیے, بدن میں ہجاں تمہارے لیے, ہم آئے یہاں تمہارے لیے, اٹھیں بھی وہاں تمہارے لیے, جنا میں چمن, چمن میں سمن, سمن میں پھبن, پھبن میں دلہن, سجائے مہن, پھر ایسے منن یہ امن و اماں تمہارے لیے. سبحان اللہ. اور پھر اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علینا, اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ نے الخیر کلہ کا ترجمہ کیا کیا, فرماتے ہیں اصالت کل, امامت کل, سیادت کل, امارت کل, حکومت کل, ولایت کل, خدا کے یہاں تمہارے لیے, خدا کے یہاں تمہارے لیے. تو یہ اللہ کا پیار ہے, اللہ یوں اپنے محبوب سے پیار کرتا ہے. اور ایک ہمارا پیار ہے, ایک دور حاضر کے مولوی کا پیار ہے, وہ کہتا ہے مجھے بہت پیار ہے حضور سے. بھائی کتنا پیار ہے؟ بہت زیادہ پیار کرتا ہوں, بہت زیادہ پیار کرتا ہوں. پیار بھی کرتا ہے پھر اعتراض بھی کرتا ہے, پیار بھی کرتا ہے پھر تنقید بھی کرتا ہے. یاد رکھیے حضور نے ارشاد فرمایا حب کا شیء یعمی و یسم, جب انسان کو کسی سے پیار ہو جاتا ہے نا تو پیار انسان کو اندھا کر دیتا ہے, پیار انسان کو اندھا کر دیتا ہے, اندھا بھی کر دیتا ہے اور بہرا بھی کر دیتا ہے. جب انسان کو کسی سے پیار ہو جائے تو پیار انسان کو اندھا بھی کر دیتا ہے, بہرا بھی کر دیتا ہے. دیکھیے اگر آپ کا ذوق سماعت زندہ ہے تو میری نیت میں بھی کوئی تھکن محسوس نہیں کریں گے آپ, چونکہ میں حقیقت ہے بہت زیادہ تھکاوٹ محسوس کر رہا ہوں, نیند نہیں کی, نیند نہ کی ہو انسان نے تو ذہن بھی انسان کا تھکا ہوتا ہے, پھر الفاظ زبان پر نہیں آتے. لیکن اگر آپ کا ذوق سماعت بیدار ہے تو انشاءاللہ چند جملے کہوں گا. جب انسان کو کسی سے پیار ہو جائے تو پیار انسان کو اندھا کر دیتا ہے اور بہرا بھی کر دیتا ہے. اس کا مطلب کیا ہے, اس کا معنی کیا ہے؟ اس کا معنی یہ ہے کہ جب انسان کو کسی سے محبت ہو جائے نا, پیار ہو جائے, تو اس کے محبوب میں عیب ہوں اسے نظر نہیں آتے, محبوب کے عیب سے بہرا ہو جاتا ہے, اندھا ہو جاتا ہے. کوئی عیب دکھانے والا ہو بتائے ارے کیا ہوا ہے تجھے, اس کو اپنا دل دے دیا ہے, اس کی شکل دیکھ, صورت دیکھ, کردار دیکھ, گفتار دیکھ, انداز تکلم دیکھ, کچھ بھی نہیں ہے. وہ کہے گا نہیں, چونکہ میں اپنا دل دے چکا ہوں, اب 100 عیب دکھاؤ مجھے نظر نہیں آئیں گے. پیار انسان کو اندھا کر دیتا ہے. پیار کیا کرتا ہے؟ انسان کو اندھا کر دیتا ہے, اندھا بھی کر دیتا ہے اور بہرا بھی کر دیتا ہے. آپ کا کوئی مخلص دوست, مخلص یار آپ کو بار بار بتائے ارے دیکھ اس میں فلاں عیب ہے, فلاں نقص ہے, فلاں ڈیفیکٹ ہے, آپ کہیں گے مجھے کچھ سنائی نہیں دیتا. کیوں؟ پیار جو ہو چکا ہے. پیار ہو جائے تو انسان اندھا بھی ہو جاتا ہے, بہرا بھی ہو جاتا ہے. اس کی ایک مثال میں دیا کرتا ہوں. شرط یہ ہے کہ پیار ہو جائے, شرط یہ ہے کہ حقیقتاً پیار ہو چکا ہو, جھوٹا دعوے دار نہ ہو پیار کا. اگر جھوٹا مدعی ہے پیار کا تو اسے پھر عیب نظر آئیں گے, اسے نقص نظر آئیں گے. لیکن اگر سچا محب ہو, سچا عاشق ہو, محبوب میں عیب ہو بھی اسے نظر نہیں آئیں گے. کوئی بتانے والا بار بار بتا رہا ہو فلاں نقص ہے, اسے سنائی بھی نہیں دیں گے. آپ ایک گاڑی خریدنے کے لیے جاتے ہیں,
आप बताते हैं मुझे फलां किस्म की गाड़ी की जरूरत है, वो आपको 10 गाड़ियां दिखाते हैं, कहते हैं ये गाड़ी है, ये गाड़ी है, ये गाड़ी है। जब तक आप उस गाड़ी को अपना ना लें, खरीद ना लें, या ये मोबाइल फोन है, आप किसी दुकान पर जाते हैं मोबाइल फोन खरीदने के लिए जाते हैं, या औरतें कपड़े खरीदने के लिए जाती हैं, या कुछ भी आप या कोई मकान खरीदने के लिए आप जाते हैं, तो जब आपको मुख्तलिफ मकान वो दिखाते हैं या मुख्तलिफ गाड़ियां दिखाई जाती हैं, अब देखते हैं आप कहते हैं कि ये मैं नहीं लूंगा, इसमें ये डिफेक्ट है, ये ऐब है, ये ऐब है, ये ऐब है, आपको ऐब नजर आ रहे होते हैं। हाँ, आप अपने साथ एक मुखलिस दोस्त को भी रखते हैं, आप बताते हैं अगर मुझे ऐब नजर ना आए तो तू मुझे दिखा देना। वो दोस्त दिखाता है फुला ऐब है, फुला नक्स है, फुला नक्स है, आपको ऐब नजर भी आ रहे होते हैं, बताने वाला बता रहा हो तो आप बहरे नहीं होते, आप सुन भी रहे होते हैं। लेकिन कुछ देर के बाद आप इंतखाब कर लेते हैं, सेलेक्ट कर लेते हैं कि मैंने ये गाड़ी खरीदनी है। जब आप उस गाड़ी को अपना लेते हैं, एक मर्तबा खरीद लेते हैं, अब उस दोस्त को कभी जरूरत नहीं होगी, वो आपको कहेगा ये ऐब है, वो ऐब है। क्यों? वो जानता है। अब अगर कहा तो इसे गुस्सा आ जाएगा, ये नाराज हो जाएगा, अब इसने ये गाड़ी अपना ली है, अब इसने ये मकान अपना लिया है, अब औरतों ने फुला कपड़ा अपना लिया है, अब कोई सहेली जुरत नहीं करेगी, वो नहीं कहेगी इस कपड़े में ये नक्श है, वो कहेगी नहीं नक्श मुझे नहीं नजर आता, वो खूबियां ही खूबियां बयान करेगी। क्यों? क्योंकि अपना लिया है। जब इंसान किसी चीज को अपना लेता है, जब किसी चीज को अपना बना लेता है, तो उसमें ऐब हो भी तो ऐब नजर नहीं आते। ये बात तो आप समझ चुके ना, ऐबदार चीज हो उसमें ऐब हूं भी तो ऐब नजर नहीं आते। इंसान नाबीना हो जाता है, अंधा हो जाता है, जब तक अपनाता नहीं, वो अंखियारा है, वो देख रहा है, वो सुन रहा है, बहरा नहीं है। जो ही अपना लिया अब वो अंधा भी हो गया, बहरा भी हो गया। शर्त ये है कि अपना ले। मैं पूछना चाहता हूं आपसे, आप मुझे बताइए, वो जो कहता है मुझे हुजूर से प्यार है, मुझे हुजूर से इश्क है, हम उससे सवाल करना चाहते हैं, अगर इंसान को दुनिया की ऐबदार चीजों से प्यार हो जाए, दुनिया की चीजों में ऐब होते हैं, ऐबदार चीज से प्यार हो जाए तो इंसान अंधा हो जाता है, बहरा हो जाता है, ऐब नजर नहीं आते। तुझे तो उस आका से प्यार का दावा है जिनमें ऐब है ही नहीं, जो बेऐब है, बेऐब पैदा किए गए हैं, तू फिर भी दावा करता है तुझे उनसे प्यार है, प्यार होने के बावजूद फिर भी कहता है इनमें ऐब नहीं जानते, हाजिर और नाजिर नहीं है, मदद नहीं कर सकते, आका को पुकारो तो आते नहीं है। मैं कहता हूं तूने अभी इन्हें अपनाया ही नहीं है, अभी तक तुझे प्यार हुआ ही नहीं है, अगर प्यार होता तो तू कभी ना कहता वो मुर्दा है, तू दिल से कहता तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाले। पता चला प्यार हुआ ही नहीं है, यह मतलब है। अगर प्यार हो जाए तो इंसान अंधा हो जाता है, और फिर इंसान बहाने नहीं बनाता, इंसान तौहीद की आड़ में तौहीन नहीं करता। तौहीद की आड़ में, ये जुमला सुनिएगा, तौहीद की आड़ में तौहीन नहीं करता, और हम वो हैं जो इश्क की आड़ में शिर्क भी नहीं करते। न हम तौहीद की आड़ में तौहीन करते हैं, न इश्क की आड़ में शिर्क करते हैं। हम तौहीन से भी पाक हैं, शिर्क से भी पाक हैं, हम तौहीद वाले हैं और इश्क वाले हैं। यह गलत फलसफा है कि हुजूर की मोहब्बत में इंसान शिर्क करता है। ना, उसके उस्ताद ने कहा फुलां जगह एक आईना पड़ा है, एक शीशा पड़ा है, वो शीशा ले आ। शीशा उठा के ले आ। अब उसकी आंख में खराबी थी, वो शीशा उठाने के लिए गया, शीशा उठाने के लिए गया तो उसे एक के दो नजर आ रहे थे, दो नजर आए।
वो वापस उस्ताद के पास गया। उसने कहा उस्ताद मोहतरम, वहां एक शीशा तो नहीं, वहां दो शीशे हैं। अब उस्ताद भी इम्तिहान लेना चाहता था। उस्ताद ने कहा अच्छा ये बात है, वहां दो शीशे हैं, वहां दो शीशे हैं, तो ऐसा कर पत्थर से एक शीशा तोड़ दे, पत्थर से एक शीशा तोड़ दे, जो बच जाए उसे वापस ले आ। एक को पत्थर से तोड़ दे, जो बच जाए उसे वापस ले आ। उसने कहा ठीक है, दो ही हैं, मैंने दो देखे। उसकी आंख की खराबी थी ना, उसकी आंख में कुछ खराबी थी। उसने देखा एक शीशा, वो एक को दो देख रहा था। उस्ताद के पास वापस आया, उसने कहा उस्ताद साहब, मैं रिपीट कर रहा हूं, शायद आवाज क्लियर नहीं थी क्योंकि नशर भी हो रहा है साथ साथ। उसने कहा दो शीशे। उस्ताद ने कहा ठीक है, ले जाए पत्थर और पत्थर फेंक और एक को तोड़ और जो बच जाए उसे वापस ले आ। वो जाता है पत्थर फेंकता है, एक को तोड़ता है, उसकी आंख के मुताबिक दूसरा भी टूट जाता है। उस्ताद के पास वापस आता है, वो कहता है उस्ताद साहब मैंने खुदा की कसम अल्लाह की कसम एक बार ही पत्थर फेंका था लेकिन वो दूसरा भी टूट गया। उस्ताद ने कहा अकल के अंधे, वो एक ही था, तुझे दो नजर आ रहे थे। मोहब्बत खुदा का दावा करने वालों, मोहब्बत इलाही के दावेदारों, कहीं ऐसा ना हो बरोज़े क़यामत अल्लाह अल्लाह कहने वालों और ये दावा करने वालों हम अल्लाह वाले हैं, अल्लाह वाले हैं, हुजूर वाले नहीं हैं। हुजूर का प्यार और अल्लाह का प्यार दो जुदा चीजें हैं, और दुनिया में हुजूर के प्यार पर पथराव करने वालों कहीं ऐसा ना हो क़यामत के रोज तुम अल्लाह की मोहब्बत का आईना तलाश कर रहे हो, दुनिया में हुजूर की मोहब्बत पर पथराव करते रहे और वहां आंखें खुलेंगी, वहां अल्लाह की मोहब्बत का आईना भी टूट चुका होगा। तुम यहां दो समझते थे, दो नहीं थे, वो एक था, तेरी आंख की खराबी थी। यहां हुजूर के आईने मोहब्बत पर पत्थर फेंकने वाले, वहां अल्लाह की मोहब्बत का आईना भी टूटा हुआ होगा। من يطيع الرسول فقد اطاع الله قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله استجيبوا لله وللرسول اذا دعاكم نت دعواكم اذا دعاكم نماز میں کنسنٹریشن حاصل کرنے کے لیے پہلا پوائنٹ کیا ہے ہاں रिंद के जर्फ पे साकी की नजर रहती है, इसे चुल्ली से पिला दे उसे पैमाने से। गर्चे मैं खाने सुखन का गदाए जदीद हूं, फिर तरमीम की है। गर्चे मैं खाने सुखन का गदाए जदीद हूं, हर रंग की शराब प्याले में है मेरे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ताली में नहीं, मुर्शिद का करम, अल्हम्दुलिल्लाह, आका की इनायत है। तो ये आपका इम्तिहान है, इम्तिहान ले रहा था, मौजू बदल दिया थोड़ा सा, लेकिन अब वापस मौजू की तरफ आते हैं। अगर आज याद रहा तो हमेशा याद रहेगा इंशाल्लाह। नमाज में कंसंट्रेशन हासिल करने के लिए पहला पॉइंट क्या है? तर्जमा। दूसरा पॉइंट क्या है? क्या तीसरा? माशाल्लाह। चौथा? माशाअल्लाह। पांचवा? सुभानअल्लाह। जी हो सलामत रहो माशाअल्लाह। छठा पॉइंट ये है मेरे अल्लाह मैं इस काबिल कहां, मैं गुनेगार बदकार सियाकार इसिया शियार सारी जिंदगी गुनाह करता रहा, या अल्लाह तूने मुझे उसी मुसल्ले पे खड़ा कर दिया जिस पर हुजूर खड़े होकर नमाज अदा करते थे। या अल्लाह मेरा फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन मेरी इबादत का तरीका बिल्कुल वही है जो हुजूर का था, या अल्लाह मैं इस काबिल नहीं था, ये तेरा करम है कि तूने मुझे वही नमाज अदा कर दी। हुजूर का तसव्वुर करना, हुजूर की जुल्फों को जहन में, हुजूर के जुल्फों का ख्याल पैदा करना,
हुजूर की जुल्फों के मुतल्लिक सोचना, हुजूर के रुकू को सोचना, हुजूर के सजदे को सोचना, हुजूर का क्याम सोचना, हुजूर क्याम कैसे करते थे। नमाज में हुजूर का ख्याल आ जाए तो नमाज कामिल होती है, बातिल नहीं होती, कामिल होती है। जब इंसान नमाज अदा कर रहा होता है ना, तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्याल हमेशा रहता है। वो जब दुरूद शरीफ पढ़ेगा तो हुजूर का ख्याल आएगा। हुजूर की इबादत कोई नहीं करता, नमाज है ही हुजूर की सुन्नत, नमाज हुजूर की सुन्नत है। इंसान हुजूर की सुन्नत अदा कर रहा होता है, और इस हद तक कैसे अदा करता है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्याल हमेशा जहन में रहता है। इस हद तक कि इसमें अहमद पर तवज्जो करें, इसमें अहमद, इसमें अहमद। जब इंसान खड़ा होता है तो अहमद की अलिफ बन जाता है, अहमद अलिफ हा मीम दाल, अलिफ हा मीम दाल। खड़ा होता है तो इसमें अहमद की अलिफ बन जाता है, रुकू में होता है तो इसमें अहमद की हा बन जाता है, हाँ सजदे में होता है तो इसमें अहमद की मीम बन जाता है, आखिरी बैठनी बैठता है तो इसमें अहमद की दाल बन जाता है, दाल बन जाता है। वो करीम रब है, नमाज अपनी पढ़ा रहा है, तसव्वुर यार भी कर रखे हुए। कोई जिद्दी जिद करे, कुछ ऐसे भी होते हैं जिनके दिल में बहुत शदीद बग़्ज़ होता है, उन्हें ये नुक्ता मिल जाए वो कहें अच्छा शैतान ने अल्लाह के नबी का अदब पसंद नहीं किया था, नाराज हो गया, इस हद तक के नमाज ही छोड़ दी, मैं नमाज ही छोड़ देता हूं, अल्लाह के नबी का अदब नहीं करूंगा। अगर आज की इस महफिल में कोई शैतान का चेला आया हुआ हो और वो कहे अच्छा ये नमाज ऐसी है, ये तो तस्वीर महबूब है, अच्छा अब मैं नमाज ही नहीं पढ़ता। ऐसे भी होते हैं ना भाई, शैतान अगर उस्ताद ऐसा काम कर सकता है तो शागिर्द भी कर सकते हैं ना। कोई ये कहे कि अब मैं नमाज ही नहीं पढ़ता, तो मैं कहता हूं अगर तू नमाज ना भी पढ़े फिर भी तेरा सारा जिस्म तुझे हुजूर की याद दिलाता रहेगा। वो कैसे तू नमाज ना भी पढ़, थोड़ा सा खड़े हो जाइए यहां पर, यहां पर ये देखिए शाहिद साहब, इनके थोड़ा सा पीछे हो जाए, थोड़ा सा पीछे। अगर कोई कहे मैं नमाज नहीं पढ़ता, मैं कहता हूं इंसान के जिस्म पर गौर कर ले, इंसान नमाज न भी पढ़े उसका चेहरा मोहम्मद की मीम बना हुआ है। गौर कीजिए, चेहरा मोहम्मद की मीम है, उसके दो बाजू मोहम्मद की हा है, उसका पेट मोहम्मद की मीम है, उसकी दो टांगे मोहम्मद की दाल है। मीम हा मीम दाल, इंसान होने के लिए तुझे महबूब से प्यार करना होगा, तुझे महबूब से प्यार करना होगा। तो नमाज में यकसुई तवज्जो हासिल करने के लिए छठा पॉइंट क्या है, तसव्वुर महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बार बार खुद को याद दिलाना कि मैं वो नमाज अदा कर रहा हूं जो आका अदा किया करते थे, मैं इस काबिल नहीं हूं। इंसान तू दुनिया के मुतल्लिक सोच रहा है, कैसे सोच सकता है, तुझे तो अल्लाह ने वो नमाज अता फरमाई है जो अपने महबूब को अता फरमाई थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये छह पॉइंट्स हैं, इन पर खूब मेहनत करें, अब देखेंगे रफ्ता रफ्ता इंशाअल्लाह ताला आपको नमाज में तवज्जो मिल जाएगी, नमाज में यकसुई मिल जाएगी, खुशू खुदू हासिल हो जाएगा। नमाज की फिजिकल फॉर्म क्या है, तजवीद और फिक के अहकाम, और नमाज की रूह क्या है, नमाज की रूह यह है कि इंसान मुकम्मल यकसुई के साथ नमाज अदा करे, खुशू खुदू के साथ नमाज अदा करे। और मुकम्मल खुशू खुदू के साथ नमाज अदा करने के लिए तरीकाकार क्या है, एक पॉइंट अभी सिर्फ बयान किया है, एक पॉइंट की छह किस्में हैं, वो क्या है, सिक्स पॉइंट्स जो अभी हमने बयान किए। एक मरतबा फिर, सबसे पहला कब तक याद करेंगे इंशाअल्लाह, दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट, चौथा पॉइंट, पांचवा पॉइंट,
چھٹا پوائنٹ، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کو یاد کرنا ہے. اس پر محنت کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ تعالی نماز کی روح بھی مل جائے گی، اور جب نماز کی باڈی اور روح مل جائے، حضرت وحب بن منبر رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں، ایک شخص کو دھوکے سے ایک ڈیزرٹ میں، ایک جنگل میں ایک ڈاکو ایک لوٹیرا لے کے جاتا ہے اور اسے کہتا ہے میں تجھے قتل کروں گا، یہاں لا کر میں لوگوں کو لوٹتا ہوں، ان کا مال لوٹ کر ان کو قتل کر دیتا ہوں. وہ کہتے ہیں مجھے میرا مال لے لے، میرا سارا سامان لے لے، لیکن مجھے قتل نہ کرنا. وہ کہتے ہیں نہیں، یہاں آج تک جو بھی آیا ہے میں نے اسے قتل کیا ہے. اس نے کہا ٹھیک ہے، میری آخری خواہش ہے یہ پوری کر دے. اس نے کہا تیری کیا خواہش ہے؟ اس نے کہا میں دو رکعت نفل ادا کرنا چاہتا ہوں، دو رکعت ادا کرنا چاہتا ہوں. وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے، تو اپنا شوق پورا کر لے، نفل ادا کر لے. وہ اللہ کا پیارا نماز کے جسم اور نماز کی روح کے ساتھ دو رکعتیں ادا کرتا ہے. نماز کے جسم، میں نے آپ کو بتایا ہے نا کہ نماز کیا ہے، یہ نماز آپ کو فزیکل اینمیز سے بھی بچاتی ہے، شیطانی حملوں سے بھی بچاتی ہے، گناہوں سے بھی پاک کر دیتی ہے، اور فزیکل اینمیز آپ کے جانی دشمن جو آپ کے دشمن ہیں، جو آپ کو قتل کرنا چاہتے ہیں، آپ کو لوٹنا چاہتے ہیں، ان کا مقابلہ بھی نماز کرتی ہے. کیسے؟ لیکن شرط یہ ہے کہ نماز اس کے جسم اور روح کے مجموعے کے ساتھ ادا کی جائے. وہ اللہ کا پیارا کہتے ہیں میں دو رکعت پڑھنا چاہتا ہوں. وہ دو رکعت ادا کرتا ہے، نماز پڑھنا شروع کرتا ہے، اللہ اکبر قرات کرتا ہے، اچانک آسمان سے ایک نورانی مخلوق آتی ہے، ایک گھوڑے پر سوار، ہاتھ میں تلوار ہے، وہ جو اس کو قتل کرنا چاہتا ہے اس پر حملہ کرتا ہے، اس کو قتل کر دیتا ہے. یہ نمازی سلام پھیرتا ہے، سلام پھیرنے کے بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، دیکھتا ہے وہ جو شخص اسے قتل کرنا چاہتا تھا وہ خود مردہ پڑا ہے. اس روحانی نورانی مخلوق کے پاس جاتا ہے، تو کون ہے، کہاں سے آیا ہے؟ اس نے کہا میں تیری نماز ہوں، میں تیری نماز ہوں، یہ جو دو رکعتیں تو نے ادا کی ہیں میں انہی دو رکعتوں کی شکل بن کے میں انسانی شکل میں آیا ہوں تاکہ تیرے دشمن کا مقابلہ کروں. یہ نماز کا فائدہ ہے، یہ نماز آپ کو ہر قسم کے دشمن سے بچاتی ہے، شیطانی حملوں سے بچاتی ہے، جنات کے حملوں سے بچاتی ہے، جادوگروں سے بچاتی ہے، یہ نماز آپ کو گناہوں سے بچاتی ہے. لیکن شرط یہ ہے کہ آپ نماز اس کی فزیکل فارم، اس کے جسم اور روح کے مجموعے کے ساتھ ادا کریں، انشاءاللہ تعالی تنگ دستی سے نجات مل جائے گی، پریشانیوں سے نجات مل جائے گی، بیماریوں سے نجات مل جائے گی. انشاءاللہ تعالی آپ کی زبان میں ایسی برکت پیدا ہوگی، آپ کسی کو دعا دیں گے آپ کی دعائیں اللہ قبول فرما لے گا. نماز سب سے بڑا ورد ہے، سب سے بڑا وظیفہ ہے، اس سے بڑا کوئی وظیفہ نہیں. آپ ارادہ کریں انشاءاللہ تعالی نماز کی فزیکل اور اسپرچل فارم کے ساتھ جب آپ نماز ادا کریں گے تو انشاءاللہ دل کی دنیا آباد ہوگی. اللہ جل وعلا سے دعا ہے کہ خلاق کائنات آج کی اس بزم کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، ہماری اس حاضری کو قبول و منظور فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.